नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने देखा भूख और प्यास को रोकने की वजह से कौन कौन सी परेशानियां हमारे शरीर में आ जाती है। आज की वीडियो में हम देखेंगे छींक और खांसी को रोकने की वजह से कौन कौन सी परेशानियां आ सकती है। छींक और खांसी ये शरीर के वेग है, इनको कभी नहीं रोकना चाहिए। इनको रोकने की वजह से कई सारी गंभीर बीमारियां हमारे शरीर में आ सकती है, कई सारी समस्याएं हमारे शरीर में आ सकती है। जैसे छींक को रोकने की वजह से वायु रोग हो सकते हैं, शरीर में दर्द हो सकता है, गर्दन अकड़ जाती है। इतना ही नहीं, आधे सिर में दर्द होने लगता है, आधे चेहरे का लकवा भी हो सकता है। छींक को रोकने की वजह से हवा के प्रेशर से हमारे मस्तिष्क में खून पहुंचाने वाली नसें फट सकती है, हमारी मौत तक हो सकती है इसकी वजह से। तो छींक को कभी भी नहीं रोकना चाहिए। इसके अलावा छींक को रोकने की वजह से चक्कर भी आ सकते हैं, कान में दर्द हो सकता है। जो हमारे इंद्रिय है, ज्ञान इंद्रिय और कर्म इंद्रिय, इनकी कार्य क्षमता में कमी आ जाती है। तो इतनी सारी समस्याएं छींक को रोकने की वजह से हो सकती है। तो छींक को कभी भी नहीं रोकना चाहिए। ऐसे ही खांसी को भी कभी रोकना नहीं चाहिए। खांसी को रोकने की वजह से भी स्वास्थ्य से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं वो हो सकती है। हृदय रोग हो सकते हैं, फेफड़ों से रिलेटेड समस्या हो सकती है। इसलिए खांसी को भी कभी नहीं रोकना चाहिए। खांसी को रोकने की वजह से दमा हो सकता है, हिचकी आने की समस्या हो सकती है। इतना ही नहीं, आंतों से रिलेटेड प्रॉब्लम भी आ जाती है। इसलिए हमें खांसी को भी कभी नहीं रोकना चाहिए। तो छींक और खांसी ये ऐसे वेग है, इनको कभी नहीं रोकना चाहिए। इनकी वजह से ये सारी समस्याएं हमारे शरीर में आ सकती है। धन्यवाद।